दुनिया के 7 अजूबों में से एक ताजमहल से भी एक रहस्य जुड़ा हुआ है। कहा जाता है कि ताजमहल का जितना ऊपरी हिस्सा हम देखते हैं असल में वो पूरा हिस्सा नहीं है। ताजमहल का केवल आधा हिस्सा ही ऊपर है। ताजमहल का बाकी का आधा हिस्सा जमीन के अंदर तहखाने के रूप में है। इस तहखाने में जाने के लिए एक दरवाजा है जो हमेशा के लिए बंद कर दिया गया है। मुगल सम्राट शाहजहां के द्वारा इस दरवाजे को उपयोग में लाया जाता था, लेकिन उनके मृत्यु के बाद ये दरवाजा सदियों से बंद ही है। अंदर किसी को भी जाने की अनुमति नहीं है। आखिर ऐसा क्या कारण है जो आज तक इस दरवाजे को बंद रखा गया है? ये पूरे तरीके से एक रहस्य से भरा हुआ है। अगर जानकारी अच्छी लगी हो तो लाइक करें। अभी तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें।